ओवरलोड रिले ख़राब होने के कारण कंप्रेसर को ख़राब समझ बैठते हैं। तो जैसे हम कंटिन्यूटी पे सेट कर लेंगे, हमारा ओवरलोड ठीक है। आपको एक केबल ले लेनी है, एक में हम ओवरलोड लगाएंगे, एक में लगाएंगे रिले। तो एक हम थंबल कनेक्ट कर देंगे अपने ओवरलोड में और रिले में कंप्रेसर के पॉइंट में लगाएंगे। इस तरीके से हम लगा लेंगे और इसका कनेक्शन करके हमने इसका पॉइंट में इसका प्लग लगा दिया। हम इसको ऑन करते हैं। कंप्रेसर हमारा प्रॉपर वर्क कर रहा है।